मशहूर फिल्म अभिनेत्री साधना के जन्म दिवस 2 सितंबर पर हम उनका अभिनंदन करते हैं। वर्ल्ड एक्सप्रेस में प्रस्तुत है ख्यातनाम समीक्षक शशांक दुबे का एक विशेष लेख जो इस प्रकार है। यदि किसी भी फिल्म रसिक से ठंड, गर्मी और बरसात के मौसमों में से उसके पसंदीदा मौसम का नाम चुनने को कहा जाए तो 100 में से 99 लोग बरसात को ही चुनेंगे। कारण साफ है, जब ठंड की बात चलती है तो प्याली में उफनती चाय, गुनगुनाती धूप और मफलर की गर्मी के संग संग हाड़ तोड़ कप कपाती दांतों को किटकिटाने पर मजबूर कर देने वाली ठंड भी हमारे सामने आ जाती है। जब गर्मी की बात चलती है तो ठंडे ठंडे हरे भरे नीम तले किसी के मुस्कुराने की छवियां ही नहीं दिखती, बल्कि पसीने की टपकती बूंदें, उमस, बेचैनी, धूप में पैरों पर पड़ते छाले जैसे कठिन दृश्य दिखलाई पड़ते हैं। लेकिन जब बरसात की बात चलती है तो फिल्म दर्शक के सामने बादलों का घुमड़ना, फुहार में भीगे नायक नायिका के चेहरे का दमकना, हवा की सनसनाती आवाज और मयूर के संग नाचते मन मयूर के कई दृश्य और आवाजें परिकल्पित होते हैं। इसीलिए बरसात का मौसम सिनेमा के भीतर गीत और साहित्य के भीतर कवित्व खोजने वाले हर संवेदनशील इंसान को लुभाता है, भरमाता है, आकर्षित करता है। हिंदी सिनेमा और बरसात का संबंध तो 7 दशक से भी ज्यादा पुराना है। जब राज कपूर अपनी फिल्म बरसात के जरिए बरसात में हमसे मिले तुम सजन जैसे शब्दों के नजरिए से साधारण लेकिन लोकप्रियता की दृष्टि से और पॉपुलर गीत लेकर आए थे, मौसम को रजत पट पर उतारने की यह परंपरा श्री 420 के प्यार हुआ इकरार हुआ है से लेकर आहा रिमझिम के ये प्यारे प्यारे गीत लिए उसने कहा था जैसी अलौकिक मेलोडी और आशीर्वाद के अति मधुर झिरझिर बरसे सांवरी अखियां सावरिया घर आए तक और फिर सिने संगीत में काव्यात्मकता के क्षरणशील दौर में जैसे को तैसे के अब के सावन में जी डरे से लेकर मोहरा के टिप टिप बरसा पानी और 1942 अ लव स्टोरी के रिमझिम तक आज भी भारी है। सिनेमा में बरसात के दृश्यों की कल्पना करते वक्त अपने समय की हर दर्शक पीढ़ी को अपनी पसंदीदा नायिका पर फिल्माए गीत की याद आना स्वाभाविक है। लेकिन यदि इन 70 सालों के सिनेमाई सफर में किसी एक अभिनेत्री की कल्पना करने की कोशिश की जाए जिसका ख्याल आते ही बारिश में भीगा एक गरिमामय सुंदर स्मित मुस्कान स्वप्न, श्वेत श्याम मनमोहक चित्ताकर्षक चेहरा नजर आए तो निश्चित ही वह हिंदी सिनेमा की महान अभिनेत्री साधना का होगा। साधना पर 60 के दशक में बरसात पर कुछ इतने सुंदर गीत फिल्माए गए हैं कि लगभग 5-6 दशक बीत जाने पर भी उन गीतों का जादू हर पीढ़ी के दर्शक पर भारी है। और छाया गीत या रेडियो एफएम पर बरसात से जुड़े गीतों की श्रृंखला पेश करते वक्त शायद ही कोई एंकर इन गीतों का जिक्र करने से चूका हो। एक गीत तो बिमल राय की परख का है जिसे साधना पर ही नहीं बल्कि हिंदी सिनेमा में किसी भी नायिका पर फिल्माए श्रेष्ठ गीतों में शामिल किया जाता है। इस गीत में गीतकार शैलेंद्र के भीतर बैठा रूमानी कवि, हिंदी सिनेमा की सर्वकालिक सर्वश्रेष्ठ गायिका लता मंगेशकर का कंठ और अति मधुर संगीत के पर्याय रहे सलील चौधरी की मेधा का साथ पाकर खिल उठा और यह गीत इन्हीं के समुच्चय का सुपरिणाम है। सलील दा को सिम्फनी का उस्ताद माना जाता है और उनके ऑर्केस्ट्रा की विभिन्न परतें हमेशा एक रहस्यमय वातावरण निर्मित करती रही है। लेकिन इस गीत में उन्होंने अपने को अंडर प्ले करते हुए निहायत ही सीधा, सरल और मधुर गीत रचा है। ओ सजना बरखा बहार आई, रस की फुहार लाई, अखियों में प्यार लाई हो सजना।
दूसरा गीत प्रेमचंद की महत्वपूर्ण कृति गबन पर ऋषिकेश मुखर्जी द्वारा निर्देशित फिल्म गबन 1966 का है। शंकर जयकिशन हिंदी सिनेमा के पहले सेलिब्रिटी संगीतकार रहे हैं जिनके नाम से ही फिल्में चल जाया करती थी। उनके बाद लक्ष्मीकांत प्यारेलाल, कल्याण जी, आनंद जी, आर डी बर्मन से लेकर ने दौर के ए आर रहमान तक कई संगीतकार आए हैं जिन्हें दर्शकों व संगीत प्रेमियों का भरपूर स्नेह मिला। लेकिन सफलता, कलात्मक सौंदर्य, समग्र प्रस्तुति और लोक रुचि पर पकड़ के बहुविध आयामों पर शंकर जयकिशन ही खरे उतरे। उनकी फिल्मों में गीत प्रायः शैलेंद्र और हसरत जयपुरी लिखा करते थे। इनमें भी जीवन दर्शन की बात होती तो शैलेंद्र की मदद ली जाती और रूमानी बात कहनी हो तो हसरत जयपुरी को याद किया जाता। गबन के इस गीत में कविराज शैलेंद्र ने बरसते पानी के बीच प्रेमी के विरह में सिसकती नायिका और उतने ही शिद्दत से नायिका की अनुपस्थिति को महसूस करते नायक की विकलता को अद्भुत अभिव्यक्ति प्रदान की है। साधना के सौंदर्य और सुनील दत्त के गरिमामय व्यक्तित्व का संगम, शैलेंद्र की भेदती लेखनी और शंकर जयकिशन की लहराती संगीत रचना का संगम, महान लता के सुरीलेपन और महान रफी के गहराई के संगम में एक बार जो श्रोता डूबता है तो गहरे, बहुत गहरे डूबता चला जाता है। तुम बिन सजन बरसे नयन जब जब बादल बरसे, मजबूर हम मजबूर तुम दिल मिलने को तरसे। मात्र दो दो पंक्तियों के अंतरे में गीतकार शैलेंद्र रात की तुलना नागिन से करते हुए एक रहस्यमय दुनिया रचते हैं। नागिन सी ये रात अंधेरी बैठी है, दिल को घेर के रूठे जो तुम सब चल दिए। मुख फेर के तुम बिन सजन, यहाँ यह भी उल्लेखनीय है कि रात और नागिन का ऐसा समुच्चय शैलेंद्र अगले ही साल प्रदर्शित ज्वेल थिफ 1967 के गीत होठों पे ऐसी बात में दबा के चली आई, मैं रात काली नागिन सी हुई है जवां पंक्ति में भी रचते हैं। बहरहाल यहाँ नायक प्रेम में सब कुछ खो देने की बात को एक नए अंदाज में बयां करता है। ये दिल तेरे प्यार की खातिर जग से बेगाना हो गया, एक ख्वाब था सब लुट गया, सब खो गया तुम बिन सजन। प्यासे प्यासे नींद हमारे रो रो के हारे सजना, आठों पहर बरसे गगन इस अंगना तुम बिन सजन। आज 2 सितंबर को साधना का जन्मदिन है। कहना न होगा साधना पर फिल्माए ये दो गीत हिंदी सिनेमा और बरसात की युति की उत्कृष्ट देन है, जिन्हें आने वाली पीढ़ियां सुनती रहेंगी, गुनती रहेंगी और गुनगुनाती रहेंगी। नीनों में बदरा छाए, बिजुरी से चमके हाय, ऐसे बेबलम मोहे गरबा लगा ले। नैनों में बदरा छाए, बिजुरी से चमके हाय, ऐसे बेबलम मोहे गरबा लगा ले। नैनों में बदरा छाए, मदिरा में डूबी अखियाँ, चंचल है दोनों सखियाँ, मदिरा में डूबी, मदिरा में डूबी अखियाँ, चंचल है दोनों सखियाँ, जलती रहेंगी तो है पलकों की प्यारी पखियाँ, शर्मा के देंगी तो है मदिरा के प्याले। नैनों में बदरा छाए, बिजुरी सी चमके हाय, ऐसे में बलम
गरबा लगा ले, नैनों में बदरा छाए, प्रेम दीवानी हूँ मैं, सपनों की रानी हूँ मैं, प्रेम दीवानी, प्रेम दीवानी हूँ मैं, सपनों की रानी हूँ मैं, पिछले जन्म से तेरी प्रेम कहानी हूँ मैं, इस जन्म में भी तू अपना बना ले, नैनों में बदरा छाए, बिछुरी सी चमके हाय, ऐसे में बलम मोहे, गरबा